Hello students, my name is Ida Lodia from JMP English Medium School. Kids, our chapter number is 4, Solids, Liquids and Gases. Kids, we completed 4 sections of this chapter, right? Today is session number 5. In session number 5, what I am going to explain you? I am going to explain you about solutes, solvents and solutions. मैंने आपको meanings में explain किया था ना, किसे solutes कहते हैं, किसे solvents कहते हैं और किसे solutions कहते हैं। इसको मैं आज आपको detail में explain करूँगी। But before I start explaining about all these things, I just want you to revise our last sessions about matter and change of state, right? So let's begin that. Kids, for number 3, matter देख लेते हैं। There are different things such as plants, animals, mountains, rivers, and air around us, right? These things take a place and have weight. ये सारी की सारी चीजें space भी रोकती है और उसके पास अपने खुद की weight भी होता है। Any substance that has mass and occupies space is called matter, right? Matter is made up of many small particles. Matter है वो बहुत ही छोटे-छोटे particles से बना है. Depending on the arrangement of particles, matter exists in 3 states. कौन से 3 states है? Solids, liquids and gases, right? Number 1, solids. Solids are substances in which the particles are very closely packed. Solids ke particles bahut hi closely packed hote hain. Hence, most solids have a definite shape that cannot be changed easily. मैंने बोला था ना kids, solid के पास अपनी definite shape होती है जिसे हम easily change कर सकते नहीं। कोई कोई चीज होती है जिसे हम change कर सकते हैं। Chairs, erasers, pencils, plants and stones are the examples of solids. However, some solids can change their shape or can be bent or broken. For example, clay is a solid that can be molded into different shapes using hands. Now, liquid. Liquids are substances in which the particles are loosely packed. उसके particles कैसे होते हैं? Loosely packed होते हैं. Unlike solids, liquid have no definite shape. Liquid के पास अपने definite shape होती नहीं है. They take the shape of the container into which they are poured. वो अपने container की shape easily ले लेता है. जैसे हम bottle में पानी डालते हैं तो पानी bottle shape का हो गया है. फिर बाल्टी में पानी डालते हैं तो उसकी shape आ जाती है. tumbler में डालते हैं तो tumbler की shape आ जाती है. Right? Water, milk, juice and oil are examples of liquids. Now, gases. Gases are substances in which the particles are loosely packed. Liquids ke particles bahut hi loosely packed hote hain, right? Abhi to everywhere gases is present, right? They also have no definite shape. उसके पास भी अपनी definite shape होती नहीं है. Unlike liquids, they occupy all the available space. यहाँ की सारी space available जो होती है, वो पूरी की पूरी उसमें occupy हो जाता है. Oxygen, nitrogen, carbon dioxide, argon are the examples of gases. Now, change of state. State कैसे change होते हैं? जैसे solid into liquid. उसका कौन सा best example है? Ice into water. फिर है liquid.
लिक्विड इन टू गैस, मतलब उसका क्या है, वाटर को स्टीम करेंगे तो उसमें से वेपर निकलेगी, तो वो कौन सा हुआ, लिक्विड इन टू गैस, राइट। फिर है गैस इन टू लिक्विड। गैस इन टू लिक्विड में क्या आएगा, कोई भी चीज गरम गरम होती है उसमें से स्टीम निकलती है, राइट। जब भी उसको ठंडा कर देते हैं, ठंडा होना वो स्टार्ट हो जाता है, तब वो किसमें कन्वर्ट हो जाता है, गैस इनटू लिक्विड, मतलब वो गैस वाला फॉर्म लिक्विड फॉर्म में स्टार्ट हो जाता है। उस फॉर्म को हम क्या बोलेंगे, कंडेंसेशन। क्या बोलेंगे, कंडेंसेशन। वो वाला क्या था कि जब हम लिक्विड को गैस में कन्वर्ट करते हैं तब वो इवेपोरेशन था, ये गैस इनटू लिक्विड मतलब कंडेंसेशन। फिर लास्ट वन, लिक्विड इनटू सॉलिड। लिक्विड जो सॉलिड में कन्वर्ट होता है, मतलब वाटर को हम आइस क्यूब में बना देते हैं, राइट, तो फ्रीज करने से बनता है, राइट, तो उसको हम क्या बोलेंगे, फ्रीजिंग। लिक्विड में से लिक्विड को कोई भी सॉलिड में चेंज करना तो उसको क्या करना पड़ेगा, फ्रीज करना पड़ेगा, राइट। तो यहाँ पे हमारा ये रिविजन था। नाउ लेट्स बिगिन टूडे सेशन अबाउट सॉल्यूट्स, सॉल्वेंट्स एंड सॉल्यूशंस, राइट। Some solids get mixed or dissolved in liquids. The solid that dissolves in a liquid is called the solid. ऐसे ऐसे solids होते हैं जो easily liquid में dissolve हो जाते हैं, मतलब dilute हो जाते हैं। आपको पता है कि हम water में salt डालते हैं, sugar डालते हैं, तो वो है तो solid। बट जब भी हम वाटर में डालते हैं तो वो डिजोल्व हो जाते हैं, ओगड़ी जाए ना, उसको हम क्या बोलेंगे, कोई भी चीज पानी में सॉलिड मैटर हम डालेंगे वो सॉलिड मैटर पानी में डिजोल्व हो रहा है, बट जो हमने वो मेटल डाला ना उसको हम क्या बोलेंगे, सॉलिड। सॉलिड क्या बोलेंगे, सॉलिड क्या बोलेंगे, सॉलिड, राइट। एग्जाम्पल, सुगर, सॉल्ट एंड कोको पाउडर। इवन कोको पाउडर इज ऑल्सो एग्जाम्पल ऑफ दैट सॉल्यूट, राइट। कोको पाउडर को भी हम मिल्क में डालते हैं, राइट, वो भी डाइल्यूट हो जाता है, डिजोल्व हो जाता है पानी में, ओके। तो ये सॉल्यूट क्या है, सॉल्यूट क्या है किड्स, कोई भी वॉटर हो, ये वॉटर है, इसमें से हम कोई भी सॉलिड पार्टिकल्स डालेंगे, राइट, वो जो पानी में डाइल्यूट हो जाता है वो क्या है, हम उसको क्या बोलेंगे, सॉल्यूट, क्या बोलेंगे, सॉल्यूट। नाउ सॉल्वेंट, द लिक्विड इन व्हिच अ सॉल्यूट डिसॉल्व्स इज कॉल्ड द सॉल्वेंट। ऐसा लिक्विड जिसमें ये डिसॉल्व हो जाता है इसको हम क्या बोलेंगे, सॉल्वेंट, क्या बोलेंगे, सॉल्वेंट। ये पानी है, ये वाटर का, इसमें हमने ये डाला तो ये डिसॉल्व हो गया, मतलब ये क्या हुआ, सॉल्वेंट हुआ। अभी सॉल्वेंट मतलब जो पानी होता है जिसमें ये डिसॉल्व होता है उसको क्या बोलेंगे, सॉल्वेंट। वंस अगेन आई एम रीडिंग दैट द लिक्विड इन व्हिच अ सॉल्यूट डिसॉल्व्स इज कॉल्ड द सॉल्वेंट। जो पानी में सॉल्यूट डिसॉल्व होता है वो वाटर जो होता है ना, ये जो वाटर है ना वो क्या है, सॉल्वेंट, क्या है, सॉल्वेंट। और ये जो हमने वाटर में ये जो डाला है सॉलिड पार्टिकल्स जो पानी में डाइल्यूट होने वाला है उसको हम क्या बोलेंगे, सॉल्वेंट। आई होप सो किड्स आपको क्लियर हो रहा है सॉल्यूट्स और सॉल्वेंट्स के बीच का डिफरेंस, क्लियर किड्स, इसीलिए मैंने यहाँ पर आपको ड्रॉ करके एक्सप्लेन किया, राइट। नाउ उसका कौन सा एग्जांपल है सॉल्वेंट का, वाटर, मिल्क, जूस, ये सारे के सारे किसके एग्जांपल्स हैं, सॉल्वेंट्स के। नाउ सॉल्यूशन, द लिक्विड दैट वी गेट व्हेन अ सॉल्यूट कंप्लीटली डिसॉल्व इन अ सॉल्वेंट इज कॉल्ड द सॉल्यूशन। मतलब ये जो पूरी की पूरी ड्रिंक बनती है ना, सॉल्वेंट है, उसमें हमने सॉल्यूट डाला, दोनों मिक्स हो गए तो वो क्या हुआ, सॉल्यूशन हुआ, क्या हुआ, सॉल्यूशन।
Clear kids? Solution. Once again, I'm reading. The liquid that we get a solute completely dissolves in a solvent is called the solution. Clear kids? Example, salt solution. Salt solution. Salt हम डालेंगे water में. तो वो salt क्या है? Solute. जो पानी में हम salt डालने वाले हैं, वो पानी क्या है? Solvent. और दोनों मिक्स करके हमें सॉल्ट वाटर मिला, वो क्या बना? हमारा सॉल्यूशन. क्लियर किड्स? चलो फटाफट से, आपको अभी क्लियर हो रहा है सॉल्यूट्स, सॉल्वेंट्स एंड सॉल्यूशन? फटाफट से एक बार मैं रीड करूं वापस से. सम सॉलिड्स गेट मिक्स्ड और डिसॉल्व्स इन लिक्विड्स. द सॉलिड दैट डिसॉल्व्स इन लिक्विड is called the solute. Example, sugar, salt, cocoa powder. Now, the liquid in which a solute dissolves in the water is called solvent. इसको क्या बोलेंगे? Solvent. Example, water and milk, right? The liquid that we get when a solute completely dissolves in the solvent is called the solution. Example, salt solution. Clear kids? I hope so. So you understand the difference between solutes, solvents and solutions. Now kids, salt dissolves in water to form the salt solution. Here salt is the solute, water is the solvent, and the salt dissolved in water is the solution. Many solids dissolve in water. Hence, water is called the universal solvent. एक water ही ऐसा है जिसमें बहुत सारे solids उसमें dissolve होते हैं. इसलिए water को हमने क्या बना दिया? Water is called the universal solvent. Water is called the universal solvent. ये आपको याद रखना है, because ये बहुत ही important statement है. Water is called the universal solvent. Water is called the universal solvent. समझ में आया kids? Now once again I am repeat all the things. जो salt. Now here I am sharing an image. Please look into that. पहला वाला salt वो क्या है? Solute. Plus जो water है वो क्या है? Solvent. क्या है? Solvent. फिर एक arrow है. वहाँ पे आपको salt की bottle दिखाई दे रही है. वाटर वाला ग्लास भी दिखाई दे रहा है. उनको मिक्स कर दिया, राइट? तो हमारे पास क्या आ गया? सॉल्ट सॉल्यूशन. अभी आपको डिफरेंस क्लियर हुआ? यहाँ पे नीचे लिखा भी है, सॉल्ट है वो सॉल्यूट है, वाटर है वो सॉल्वेंट है, और सॉल्ट है वो बाकी का इज इक्वल्स टू सॉल्यूशन. ओके, सो हियर आई कंप्लीटेड एक्सप्लेनेशन अबाउट सॉल्यूट्स, सॉल्वेंट्स एंड सॉल्यूशन. किड्स, हमने ये सेशन में यहाँ पे ये दोनों टॉपिक का रिवीजन भी किया और एक नया टॉपिक भी किया, सॉल्यूट, सॉल्वेंट्स एंड सॉल्यूशंस. घर में आप लोग प्रैक्टिकल एग्जांपल करोगे. क्या करोगे? घर में आप प्रैक्टिकल एग्जांपल करोगे. एक वाटर वाला ग्लास लोगे, वाटर में आप शुगर डालोगे, सॉल्ट डालोगे. तो शुगर और सॉल्ट क्या हो गया? हमारा सॉल्यूट. क्या हो गया? सॉल्यूट. और शुगर और सॉल्ट हम जो पानी में डालेंगे वो क्या है? सॉल्वेंट. क्या है? सॉल्वेंट. और शुगर सॉल्ट वाला वाटर जो रेडी हुआ वो क्या हुआ? सॉल्यूशन. क्या हुआ? सॉल्यूशन. अब इजीली आपको क्लियर हो जाएगा ना. फिर लास्ट में आप नींबू भी डाल देना, लेमन भी डाल देना, तो क्या रेडी हो जाएगा? लेमन जूस हो जाएगा ना रेडी. तो नींबू शरबत पी लेना आप लोग. ओके, तो समझ में आया ना? सो हियर वी कंप्लीट, we are going to complete this session. Okay, तो यहाँ पे मैं आपको PDF शेयर करूंगी.
क्या शेयर करूंगी, पीडीएफ शेयर करूंगी। वहां पे आपको वर्कशीट सॉल्व करनी है, राइट। बहुत ही इजी क्वेश्चंस है, आपको आंसर्स आ जाएंगे। जैसे द सॉलिड दैट डिसॉल्व इन लिक्विड इज कॉल्ड ब्लैंक, इज कॉल्ड ब्लैंक, क्या है सॉल्यूट, राइट। फिर है द लिक्विड इन विच अ सॉल्यूट डिसॉल्व्स इज कॉल्ड द ब्लैंक, तो सॉल्वेंट। फिर थर्ड वन, द लिक्विड दैट वी गेट व्हेन अ सॉल्यूट कंप्लीटली डिसॉल्व इन अ सॉल्वेंट इज कॉल्ड ब्लैंक सॉल्यूशन, राइट। फिर राइट डाउन टू एग्जांपल्स ऑफ सॉल्यूट, तो आपको सॉल्यूट के टू एग्जांपल्स लिखने हैं। क्या आएगा सॉल्यूट के एग्जांपल्स में, अभी बोला सुगर सॉल्ट, राइट। फिर नेक्स्ट राइट डाउन टू एग्जांपल्स ऑफ सॉल्वेंट, तो सॉल्वेंट में क्या आएगा वॉटर मिल्क, राइट। फिर राइट डाउन टू एग्जांपल्स ऑफ सॉल्यूशन, एक तो सॉल्ट सॉल्यूशन आएगा, सुगर सॉल्यूशन आएगा, लेमोनेड भी लिख सकते हैं, मतलब नींबू पानी, राइट। फिर वॉटर इज कॉल्ड द ब्लैंक सॉल्वेंट, तो क्या है वॉटर इज कॉल्ड द यूनिवर्सल सॉल्वेंट। तो ये मैंने आपको एक एक्सप्लेनेशन दिया, इस टाइप की ब्लैंक्स में मैं आपको पीडीएफ में पूछ सकती हूँ। किड्स, नेक्स्ट सेशन में मैं इसी चैप्टर की एक्सरसाइज आपको एक्सप्लेन करने वाली हूँ, ओके, तो प्लीज बी प्रिपेयर। तो टिल नेक्स्ट सेशन किड्स, बाय।